वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा नुमान अहमद वल्द ज़हूरुल हक। नुमान बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं। क्या बात, होम लो है आपका, पहला ही टेस्ट है। ठीक है, वेरी गुड। एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है, वर्ड पढ़ रहे हैं आप? अच्छा मुझे बताएं कि वर्ड में बनी हुई फाइल को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट। ठीक है, शाबाश, ठीक है, कॉन्फिडेंस से जवाब देना चाहिए आपको। ठीक है, फिर बैठ जाए, शाबाश मेरा बेटा। ये देखें हादस के हमें क्या परफॉर्मेंस देता है नुमान। यस जी, लॉन्ग पे होम लो, बस स्टार्ट करें जी, बिल्कुल फ्री हो गया। भले फिर ही सेट कर लें, कोई बात नहीं, एक दफ़ा और ही सेट कर लें। आप लिखिए। चैनल आबिदीन आपका भी शुरू करवा दें। अच्छा जी, ये हो गया है, वेरी गुड, शाबाश नुमान, अच्छी स्पीड आई है बेटा। 45 आपका स्कोर है, 22 मिस्टेक है और टाइम आपने स्पेंड किया है 1 मिनट 22 सेकंड। इस हिसाब से आपका स्कोर बन गया है जी 30 से कम 10, 15, 20, यस 20 स्कोर बन गया जी 25 में से। वेरी गुड, ये पहला टेस्ट है और अच्छी परफॉर्मेंस है ये, वेरी गुड, शाबाश। ठीक है जी नुमान, 25 में से 20 स्कोर आपका है। अभी आगे जो है वो आपका ये वाला आर्मी है, इसकी आप तैयारी करना है। थैंक यू जी।